ਹੁਣ ਗ੍ਰੈਂਡਰ ਚ ਬਣਾਵਾਂਗੇ, ਦੂਸਰੀ ਮਸ਼ੀਨ ਦੇ ਨਹੀਂ ਹੈਗੇ ਤੇ ਇਹਦੇ ਚ ਬਣਾਉਣਾ। ਦੂਸਰੀ ਨਹੀਂ ਹੈਗੀ ਤੇ ਮੈਂ ਇਹਦੇ ਚ ਬਣਾ ਲੈਂਦੇ ਹਾਂ। ਚਲੋ ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ, ਬਣਾ ਲਓ ਜੀ। बिस्मिल्लाह रहमान रहीम, अस्सलाम वालेकुम मेरे व्यूअर, क्या हाल है? ठीक ठाक है, उम्मीद है ठीक ठाक होंगे। अल्लाह ताला मेरे बहन भाइयों को आबाद रखे, शाद रखे, जहाँ भी रहे खुश रहे। और हम इस दुआ के साथ ये व्लॉग करते हैं शुरू। ये मेरे वाइफ आज। अस्सलाम वालेकुम मेरे बहन भाइयों, मैं उम्मीद करती हूँ कि आप ठीक होंगे, मैं भी ठीक हूँ। तो सुबह का नाश्ता कर लिया है, तो अब चाय बनानी है। हाँ जी, चाय बना लगी हैं। सुबह का नाश्ता किया है, खत्म वाले घर में काम किया है, काम करके आई है। वो चावल खाते ले, चावल ले के दी, वो खा रहे हैं जनाब, चावल सी। हाँ जी, वो खा रहे हैं, तो उसके बाद चाय बनेगी। हाँ जी, चाय। तो आज जुमे का दिन है, सब बहन भाइयों को जुमा तो मुबारक। आज जुमा भी है माशाल्लाह, हमारी ईद होती है, हमारे मुसलमानों की ईद होती है, जुमा मुबारक। तो माशाल्लाह जुमा भी पढ़ेंगे और कहीं जाएंगे तो आपके साथ वो व्यू भी शेयर करेंगे। जिन्हें तक चाह ना मैं बना के दवा, इन्हों का गुजारा नहीं होंगे। चाह चाह कहते चाह बना के दो, चाह बना के दो, चाह ना तो मतलब गुजारा नहीं होंगे। इन्हें रेहड़ी वगैरह लानी होंगी तो बाहरों फिरना, तो बधा नहीं ਕਿੱਤੇ ਗਰਮ ਚਾਵਲ ਲੱਗੇ ਨੇ, ਚਾਵਲ ਦੋ ਵੀ। ਹਾਂ ਜੀ, ਮਿੱਠੇ ਚਾਵਲ ਗਰਮ ਕਿਤੇ ਆ। ਅੱਛਾ, ਹੁਣ ਨਮਕੀਨ ਗਰਮ ਕਰਨੇ ਨੇ। ਇਹ ਜੀ ਖਤਮ ਤਾਂ ਰਾਤ ਕੋ ਕਿਸੇ ਘਰ ਖਤਮ ਤਾਂ ਤੇ ਵਾਹ ਕੰਮ ਕੀ ਆ ਥੋੜਾ ਸਾ, ਤੋ ਚਾਵਲ ਆਏ ਥੇ ਤੇ ਚਾਵਲ ਗਰਮ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ ਸਵੇਰ ਤੇ ਨਾਸ਼ਤਾ ਕਰਦੇ ਹਾਂ। ਅੱਜ 5 ਫਰਵਰੀ ਕੀ ਛੁੱਟੀ ਹੈ, ਬੱਚੋਂ ਕੋ ਸਕੂਲ ਵੀ ਨਹੀਂ ਗਏ, ਤੋ ਅੱਜ ਮੌਜੇ ਲੱਗੇਗੇ। ਇਗਜ਼ਾਮਨ ਮੌਜਾਂ ਅੱਜ ਛੁੱਟੀ ਦੀਆਂ। ਹਾਂਜੀ। ਨਾ ਯਾ ਪੁੱਤਰ, ਘਰ ਪੜਿਆ ਕਰੋ। ਅੱਜ ਵੇਲੇ ਤਾਂ ਕਰਨਾ, ਅੱਜ ਮੌਜਾਂ ਲੱਗ ਗਈਆਂ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ। ਆਹੋ, ਆਹ ਵੇ ਮੌਜਾਂ ਲੱਗ ਗਈਆਂ। ਫਾਦਮਾ ਰੋ ਰਹੀ ਹੈ, ਫਕਰੋਸ ਕੋ ਤਾਂ ਫਰ ਪਾਪਾ ਨੂੰ ਕੋਈ ਫਰਦਾ ਨਹੀਂ ਪਿਆ, ਸਮਝ ਉਹਨੂੰ ਫਰ ਜਾ ਕੇ ਜਾ, ਫਰ ਉਹਨੂੰ ਫਰ, ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਮਿੱਠਾ ਚਾਹ ਖਾ ਉਹਨੂੰ। ਅੱਛਾ, ਹਾਂ ਮੂੰਹ ਤੋਂ ਤਾਂ ਖਾਣੇ ਬਿਠੇ, ਉਹਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਆ ਜਾ। ਇਹ ਜੀ ਹਰਮ ਖਾ ਰਹੀ ਹੈ ਮਿੱਠੇ ਚਾਵਲ, ਤੋਂ ਸਹਰਮ ਕੇ ਸਾਥ ਸਾਥ ਜੋ ਮਾਮਾ ਕਾ ਵੀ ਦਾ ਲੱਗ ਜਾਂਦਾ ਹੈ। ਹਰਮ ਖਾ ਰਹੀ ਹੈ ਮਿੱਠੇ ਚਾਵਲ, ਯੇ ਸਾਰ ਦੇ ਕਮਾਲ ਕਾ ਸਾਰ ਆ ਸਦਾ ਕਰੋ ਸਾਰਾ ਬਣਾ। ਯੇ ਹਰਮ ਵੀ ਖਾ ਰਹੀ ਹੈ ਚਾਵਲ, ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ। ਹਰਮ ਨਮਕੀਨ ਕੀ ਖਾ ਰਹੀ ਹੈ, ਮਿੱਠੇ ਨਹੀਂ ਖਾ ਲਏ ਹੈ? ਹਾਂਜੀ, ਆ ਹਰਮ ਨੇ ਮਿੱਠੇ ਵੀ ਖਾਇਆ, ਨਮਕੀਨ ਵੀ। ਦੇਖੋ ਉਹ ਚਾਹ ਬਣਾਉਣੀ ਹੈ, ਬਣਾਉਣੀ। ਹਾਂਜੀ, ਬਣਾਉਣ ਲੱਗੀਆਂ ਚਾਹ। ਅੱਛਾ ਬਣਾ, ਉਹ ਤੇ ਮੈਂ ਨਹਾ ਲਾਂਗਾ ਜਾਂ ਠਾਕ ਨਾ ਠਾਕ ਨਾ ਨਾ ਧੁੱਪ ਸ਼ਹਿਰ ਕੇ ਨਾ, ਉਹ ਧੁੱਪ ਨਿਕਲਣ, ਧੁੱਪ ਨਿਕਲ ਗਈ ਅੱਜ। ਆ ਸਵੇਰ ਟਾਈਮ ਧੁੱਪ ਹੀ ਨਿਕਲੀ ਹੈ ਠੀਕ ਠਾਕ, ਕੱਲ ਤੇ ਬੱਦਲ ਆ ਗਏ ਤੇ ਧੁੱਪ ਨਿਕਲੀ ਹੈ ਸਹੀ ਠੀਕ ਠਾਕ ਟਿਕਾ। ਮੌਸਮ ਖਰਾਬ ਹੀ, ਬਾਰਿਸ਼ ਹੋ ਰਹੀ। ਹਾਂ, ਜੁਮੇ ਦੀ ਤਿਆਰੀ ਕਰਨੀ ਅੱਜ। ਅੱਛਾ, ਅੱਜ ਜੁਮੇ ਦੀ ਤਿਆਰੀ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰੋ ਫਿਰ ਨਾ ਧੋ। ਠੀਕ ਹੈ, ਠੀਕ ਹੈ। ਹਾਂ, ਜੁਮੇ ਰੇੜੀ ਹੈ ਤਾਂ ਸਫਾਈ ਵਗੈਰਾ ਗਈ ਸੀ ਅੱਜ, ਇਸ ਕੀ ਔਰ ਸਮਾਨ ਸਾਰਾ ਉਤਾਰਾ ਹੋਇਆ, ਜੇ ਸਫਾਈ ਵਗੈਰਾ ਉੱਪਰ ਸੇ ਸਭ ਕੀ ਹੈ ਗਿੱਲੀ ਟਾਕੀ ਕਰਕੇ ਮਾਰੀ ਹੈ ਥੋੜ੍ਹੀ ਜਿਹੀ ਚਪਾ ਹੈ ਨਾਲ, ਤਾਂ ਮੈਂ ਉਹ ਤਲਿਆ ਉੱਥੇ ਤਾਰੀ ਲਾਉਣਾ, ਮੈਂ ਤਾਂ ਮੋਟਰ ਚਲਾ ਰਿਹਾ ਅਤੇ ਨਾਲ ਪਾਓ ਫਿਰ। ਅੱਛਾ ਠੀਕ ਹੈ, ਪਾਓ ਪਾਓ ਜਲਦੀ। ਉਹ ਹਰਮ ਨੇ ਫੜਿਆ, ਚਲ ਠੀਕ ਹੈ ਮੈਂ ਕਰੋ। ਮੈਂ ਉਹ ਇਸਤਰੀ ਮਾਂ ਨੇ ਮੈਂ ਚੱਲ ਰਹਿਣ ਦਿਆ, ਬੱਤੀ ਵੀ ਹੈ ਕੀ ਕਰਨਾ ਹੈ। ਹਾਂਜੀ, ਮੈਨੇ ਨਹਾਇਆ, ਨਹਾ ਕੇ ਫਿਰ ਚਾਹ ਪੀ ਲਓ। ਮੈਂ ਚਲੋ ਨਹਾ ਲਿਆ, ਸੂਟ ਬਦਲ ਲਈ ਹੈ ਤੇ ਚਾਹ ਪੀਤੇ ਆ, ਔਰ ਥੋੜ੍ਹੀ ਦੇਰ ਬਾਅਦ ਨਾ ਉਹ ਟਾਈਮ ਹੋ ਜਾਣਾ ਜੁਮੇ ਕਾ, ਕਾਫੀ ਯਾਰ ਜੁਮੇ ਕਾ ਟਾਈਮ ਹੋ ਜਾਣਾ, ਫਿਰ ਉਹ ਮੈਂ ਜਾਮਨ ਜਾਣਾ, ਜਾਮਨ ਜਾਣਾ ਫਿਰ। ਹਾਂਜੀ ਪਾਪਾ ਜੀ, ਚਲੋ ਠੀਕ ਹੈ। ਲੱਗੀ ਹੈ ਵੈਸੇ ਠੀਕ ਹੈ, ਪਤਾ ਕਰਕੇ।
ਉਹ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਲਿਆਉਣ ਵਾਲੀ ਸੀ ਅਮੀ तो चलते हैं जुमे के लिए और जाते। तो मैं और जामा जा रहे हैं और अपने शहर की तरफ, शहर जाके पढ़ेंगे नमाज। तो मैं जानबूझ के रास्ते से नीचे उतर गया हूँ। मैं चलो सोचा कि चलो आपके साथ ये खेतों के व्यू भी शेयर करते हैं और चलते हैं। वैसे अपना भी जहन फ्रेश हो जाता है या खेतों में निकल के ये चलते हैं। तो व्यूअर जा रहे हैं, तो मैं पहले ही बताया कि मैं खेतों की तरफ कहाँ आया कि चलो अगर नीचे तक शहर जाते हैं और ये खेत वगैरह देखते हुए जाते हैं। तो वैसे भी जहन फ्रेश हो जाता है जब देखते हैं ये खेत। देखो ये पीछे कितना अच्छा सीन है। तो आपके साथ भी शेयर करते रहते हैं और खुद भी देखते हैं, इंजॉय करते हैं। तो दोस्तों मैं नमाज पढ़ के जुमे की निकल रहे हैं, ये मेरे साथ जा रहे हैं। तो नमाज हमने पढ़ ली है जुमे की, तो जानते हैं वापसी और घर जाके देखते हैं क्या करना है। और भाजी अस्सलाम वालेकुम। और सुनाओ कुछ सब्जी दे सानू। हाँ जी चाहे मेहरबानी है भाव पियो तुम तुम बहुत ज़्यादा दे तो सब्जी कोई दे सोनी सब्जी कोई की सामू लेना है। सब्जी पसंद कर रहे कौन सी लेनी है, इंतखाब नहीं हो रहा है क्योंकि सब्जियां सारियां खा खा से आ गई। अच्छी सब्जियां बहुत खूबसूरत लगती हैं। तो खा खा के ना जामुन कह रहा कि पापा जी पता नहीं क्या लेना क्या नहीं लेना। ये व्यूअर मैं जा रहा था घर में और घर से सुना आया कि तेल लेके आए हैं, देसी तेल नहीं घर में तो लेके आए। तो भाई साहब से तेल लेते हैं और ये मशीनें हैं उनकी, मशीनें दिखाते हैं आपको। ये कोल्हू है, किसी टाइम पूरी मुकम्मल वीडियो बनाएंगे इसकी, ये कैसे दाना डालते हैं कैसे ये तेल बनता है। तो ये इनकी मशीन है, ये माशाल्लाह पहले मैं एक व्लॉग में अपने दिखा चुका हूँ। तो मुकम्मल वीडियो नहीं बनाई थी, किसी दिन भाई साहब जो है ना वो दाना वगैरह डालेंगे करेंगे तो फिर वो बनाएंगे। ये देखें तेल निकल रहा है। अस्सलाम वालेकुम। ठीक ठाक सब तुम सुना के ठीक ठाक बैठे हो सेहत का सुनाओ। अल्लाह शुक्र है बस दुआ थोड़ी दुआ कर सकते करो। ये जी सैटम है और ये तेल बन रहा है तो तेल लेते हैं। तो एक बना रही हैं ये माल्टे का जूस बना लगी। ठीक है और नुरगड़ों ही हो आए हैं फिर तो मिले तो कि कदम बाहर गए। घर में मैं आ गया हूँ, जुमा वगैरह पर है और सब्जी चीजें ली हैं और दवाई ली है इनकी। तो दवाई भी ले ली है कैप्सूल लेने। अच्छा और मैं जे भी आयो नहीं ले हटा आयो तो भी मैं नाले सब्जी भी तो ही ले ली है। मैं तो तनु कहि रहन दे आज चलो कल ले ला कल काम आ जाएगी फिर कल पका लांगे आज रहन दी है। अच्छा
ਮੈਂ ਬਸ ਲੈ ਆਂਦੀ ਆ ਸਬਜ਼ੀ ਵੀ ਚਲੋ ਕੋਈ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਲੈ ਆਂਦੀ ਫਿਰ ਕੱਲ ਪਕਾ ਲਾਂਗੇ ਤੋ ਵੀਵਰ ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਆਪਕਾ ਆਪਣੀ ਹਿਫਜ਼-ਅਮਾਨ ਰੱਖੇ ਖੁਸ਼ ਰਹੇ ਆਬਾਦ ਰਹੇ ਆਜ ਕਾ ਮੇਰਾ ਯੇ ਵਲੌਗ ਥਾ ਦੁਆ ਮੇਂ ਯਾਦ ਰੱਖਣਾ ਔਰ ਇਸੀ ਹਿਸਾਬ ਮੁਝੇ ਇਜਾਜ਼ਤ ਦੇਣਾ ਅੱਲਾਹ ਹਾਫਿਜ਼।